एक ठंडी सुबह जंगल बर्फ की मोटी चादर से ढका हुआ था और गिलहरी पीनट अपने आरामदायक पेड़ के बिल में ठिठुरते हुए जागा। उसने बाहर झांका और देखा कि जमीन एक क्रिस्टल साम्राज्य की तरह चमक रही थी। आज तो खूब मजा आएगा, उसने कहा और एक शरारती आवाज आई। वह स्नोबॉल थी, साहसी सफेद बिल्ली जिसकी फर बर्फ जितनी मुलायम थी। पीनट, क्या तुम बर्फीली चुनौती के लिए तैयार हो? चुनौती तय हुई, स्नोबॉल ने अपने पंजे से जमी हुई झील की ओर इशारा किया। चलो बर्फ पर रेस करते हैं, उसने शरारती मुस्कान के साथ कहा। पीनट ने घबराते हुए कहा, लेकिन मैंने कभी स्केटिंग नहीं की है, स्नोबॉल हंस पड़ी। चिंता मत करो, मैं तुम्हें सिखाऊंगी। पीनट ने सीखना शुरू किया। स्नोबॉल ने पीनट को झील के किनारे ले जाकर समझाया, अपने पंजों को ऐसे सरकाओ, और उसने एक स्मूथ फ्लाइट दिखाया। पीनट ने कोशिश की, लेकिन उसके छोटे पंजे डगमगाए और वह गिर पड़ा। तुम कर लोगे, स्नोबॉल ने उसे प्रोत्साहित किया। एक फिसलन भरी शुरुआत, पीनट ने बार बार फिसलते, गिरते और घूमते हुए अभ्यास किया। हर बार गिरने पर वह हंस पड़ता और उसे बर्फीला मैदान और मजेदार लगने लगा। स्नोबॉल उसे चीयर करती रही। तैयार, स्टार्ट, गो, स्नोबॉल ने कहा और दोनों बर्फ पर तेजी से आगे बढ़ गए। एक बर्फीला बाधा रेस के बीच में झील के केंद्र में बर्फ के टुकड़े जमा हो गए थे। पीनट ने मुश्किल से उन्हें बचाया, जबकि स्नोबॉल ने उन पर आसानी से छलांग लगाई। सावधान रहो, पीनट, उसने आवाज लगाई। एक ठंडी गिरावट जैसे ही पीनट आत्मविश्वास से भर गया, उसने एक बेहद चिकनी जगह पर कदम रखा और उसका संतुलन बिगड़ गया। वह तेजी से घूमता हुआ गिर पड़ा और अपनी पीठ के बल लेट गया, आसमान को देखते हुए। स्नोबॉल उसके पास आई और उसे उठाया। तुम ठीक हो? उसने पूछा। दोस्ती का सहारा, मैं ठीक हूँ, पीनट ने बर्फ झाड़ते हुए कर दिया। स्नोबॉल ने सुंदर घुमाव बनाए, जबकि पीनट के तिरछे जिगजैग ने उन्हें खूब हंसाया। उन्होंने किनारे पर एक बर्फीली गिलहरी और बर्फीली बिल्ली भी बनाई। भव्य समापन जैसे ही सूरज डूबने लगा, झील सुनहरे और नीले रंगों में चमक उठी। स्नोबॉल और पीनट ने अपना फाइनल मूव किया, एक साथ घुमाव जो हास्यास्पद रूप से गड़बड़ हो गया और दोनों बर्फ के ढेर में गिर पड़े, ठहाके लगाते हुए। बर्फीली दोस्ती जैसे ही वे आराम करने बैठे, स्नोबॉल ने अपना पंजा पीनट के कंधे पर रखा। तुमने अपनी बहादुरी साबित की, पीनट। पीनट मुस्कुराया। अगर तुम साथ न होती तो मैं ऐसा